नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम हरिंदर। आज मैं आपको इंटेक्स के 3001 FMU सुपर होम थिएटर के रिपेयरिंग के बारे में बताऊंगा। जैसा कि हम देखते हैं, ये इनपुट की वायरें हैं और ये हमारे स्पीकर की वायरें हैं। अब ये दोनों ऊपर के जो वाइट पोर्ट हैं, इनमें साउंड आ रही है, लेकिन नीचे के दो रेड पोर्ट हैं, इनमें साउंड बिल्कुल नहीं आ रही है। तो आज हम आपको यही रिपेयर करके बताएंगे कि ये प्रॉब्लम इसमें क्यों आती है। पहले हम सारे पोर्ट को खोल के इस बॉक्स को खोल लेंगे। ये हमने पहले से ही खोल रखा है ताकि आपको बताने में हमें आसानी रहे। जैसा कि हमने पोर्ट खोल लिया है, आप देखेंगे ये इसका मेन बोर्ड है। इसमें 3 मॉसफेट लगे हुए हैं ब्लैक कलर के, 1 2 3। ये मॉसफेट है हमारा TDA 2030A। ये अक्सर होम थिएटर में इसी नंबर के मॉसफेट लगे हुए होते हैं। ये देखिए TDA 2030A। इसमें हमारे 5 कनेक्टर होते हैं। अब हम इन मॉसफेटों को एक एक करके इसके स्क्रू खोल लेंगे। दरअसल इस वाले मॉडल में इंटेक्स के 3 ही मॉसफेट लगे हुए हैं। किसी में 4 भी होते हैं, अलग अलग मॉडल के हिसाब से अलग अलग मॉसफेट लगे होते हैं। अब हम पहले इसको डिस्कनेक्ट कर लेंगे। सारे पोर्ट को हम इस बोर्ड से डिस्कनेक्ट कर लेंगे। ये हमने कनेक्टर सब अलग कर दिए हैं धीरे धीरे, ताकि मॉसफेट निकालने में दिक्कत ना हो, कोई वायर ना जले। इसलिए हमें सारे कनेक्शन डिस्कनेक्ट करने पड़ेंगे और बोर्ड को बिल्कुल फ्री रखना पड़ेगा। लेकिन ये ध्यान रहे कि हमने जो कनेक्शन जहाँ से निकाले हैं वहीं पे हम बाद में उनको इंस्टॉल करेंगे। अब 3 मॉसफेट हैं, इनको हम इसकी बैक साइड से डिसोल्डरिंग वायर से इनको निकाल लेंगे, रिमूव कर लेंगे। और एक और तरीका चेक करने का ये भी है, जैसे ही हम इसको चेक करते हैं तो ये मॉसफेट एकदम ओवर हीट हो जाते हैं। तो ओवर हीट होने का मतलब जितने भी मॉसफेट ओवर हीट हो रहे हैं, यानी कि वो सब के सब ख़राब हैं। इसलिए हमने ये पहले चेक कर लिया था कि ये मॉसफेट ओवर हीट हो रहे थे, तो इसीलिए हमें ये भी पता चल गया कि इनके मॉसफेट में दिक्कत भी है। अधिकांश केस में सिंगल या डबल 2 मॉसफेट ख़राब होते हैं, लेकिन हमें चेंज तीनों के तीनों करने पड़ते हैं या चारों के चारों करने पड़ते हैं, ताकि एक पुराने वाले मॉसफेट पे लोड ना पड़े। अब ये हम धीरे धीरे इसको डिसोल्ड करके इनके कनेक्टर को अलग कर लेंगे। अब हमारा आयरन सोल्डर गर्म हो गया। अब डिसोल्डरिंग वायर से हम इनको अलग करेंगे। अब मल्टीमीटर से हम आपको इसकी रीडिंग भी चेक करके दिखाएंगे कि क्या रीडिंग इनमें आ रही है। सबसे पहले जो रेड वाली वायर है या रेड कनेक्टर का जो मल्टीमीटर से निकली वायर जो है
बोल्ट की, ब्लैक वाली कॉमन की होती है। तो रेड वाली पिन को हम ग्राउंड पे टच करेंगे। ये देखिए एक ग्राउंड है, ये थोड़ा सा आपको साफ दिखाई नहीं दे रहा होगा। ये ग्राउंड से कनेक्ट होता है माउसपैड के। तो ये ग्राउंड के लिए हम इस हीट सिंक को टच करेंगे रेड वाली पिन से, और ब्लैक वाली पिन से हम इन पांचों पिनों को टच करके इसकी वैल्यू चेक करेंगे। तो सबसे पहले वैल्यू दिखा रही है 430, 411, 12। दूसरे में दिखा रहा 362। तीसरे में हमारा ये न्यूट्रल ये ग्राउंड होता है, ये बीप की साउंड हमें शो करता है। चौथे में ये 574 और पांचवें में हमें दिखाई दे रहा है 573। जबकि इन सभी में ये दूसरा वाला माउसपैड हम चेक कर रहे हैं, इसमें भी वही कंडीशन है। ये सारी रीडिंग दिखा रहे हैं। ये ग्राउंड, ये चौथा, ये पांचवा। चौथे पांचवे में जबकि रीडिंग नहीं दिखानी चाहिए थी, इसका मतलब ये तीनों माउसपैड ख़राब हो चुके हैं। अभी हम आपको थोड़ी देर में नए माउसपैड की रीडिंग भी चेक करके दिखाएंगे इसी मल्टीमीटर से। अब हम क्या करते हैं, सोल्डरिंग वायर से इन माउसपैड को रिमूव करेंगे। बड़ी सेफ्टी से ये रिमूव करने होते हैं ताकि इनका सर्किट टूटे ना, क्योंकि हमें दोबारा भी माउसपैड इसी में लगाना होता है। ये बड़ा ध्यान देना है। अगर कहीं पे ये हमने माउसपैड निकाल दिए हैं, अब इसमें थोड़ा सा सोल्डरिंग पेस्ट भी यूज किया है, उसकी मदद से इजीली रिमूव हो गए हैं। इनके होल को खोल देंगे ताकि माउसपैड आराम से इसमें घुस सकें। ये पुराने माउसपैड हमने निकाल के आपको दिखा रहे हैं। ये माउसपैड निकालने के बाद भी इसकी वैल्यू हम आपको चेक करा रहे हैं, क्या कंडीशन है। तीनों माउसपैड हमने एक के बाद एक चेक करके आपको दिखा दिए हैं। माउसपैड कैसे चेक करते हैं इसके बारे में डिटेल से हम आपको एक नई वीडियो में बताएंगे, ताकि आपको कोई भी कन्फ्यूजन ना रहे। अभी हमारे हाथ में है TDA 2030A के नए माउसपैड। ये नए माउसपैड हमने लिए हैं मार्केट से, ज़्यादा कॉस्टली नहीं होते हैं। अब इनकी हम रीडिंग चेक करके आपको दिखाएंगे। ये इसमें रीडिंग बढ़ के आ रही है। यही देखना होता है कि किस
पोर्ट में, किस कनेक्टर में क्या रीडिंग आ रही है, क्या नहीं आ रही है, इसके बारे में हम प्रॉपर डिटेल आपको अपनी नई वीडियो में बताएंगे। एक एक करके हम ये आपको चेक करके दिखा रहे हैं ताकि आपको कोई भी कन्फ्यूजन ना हो। रेड वाला पिन हमने ग्राउंड पे रखा है, ये ग्राउंड माना जाता है इसका। और ब्लैक वाले पिन से हम कॉमन चेक कर रहे हैं। अब इसकी पिनों को हम थोड़ा सा सीधा करके इस ढांचे के अनुसार मैच करके इसको हम अंदर की तरफ से इसमें पुश करेंगे। ये देखिए 5 के 5 होल में इस तरीके से मॉसफेट को डालेंगे। कभी कभी क्या होता है, मॉसफेट मुड़ने की वजह से होल में जा नहीं पाता, तो इसलिए हम सही तरीके से इसका ढांचे को सेट करके इन होल में डालेंगे। ये देखिए कैसे इसमें बैठा के, हीट सिंक में बैठा के मॉसफेट को अंदर की तरफ हल्के हाथों से पुश करना है ताकि उसकी पिनें मुड़ी ना और होल में बैठ जाएं। पहले हम उसको सेट कर लेंगे, उनको इक्वल लाइन पर रख के उनकी पिनों को सीधा कर लेंगे और ऐसे ही मॉसफेट में बिठा के आगे को पुश करते हुए इन होलों में डाल देंगे। ये तीनों मॉसफेट हमने अपनी अपनी जगह पे फिक्स कर दिए हैं। अब इनको हम स्क्रू से कस देंगे, क्योंकि अगर हम कसेंगे नहीं तो ये मूव करेंगे इधर उधर, इनके कनेक्टर, इनकी पिनें डिस्टर्ब हो जाएंगी। इनकी पिनों ये हमने एक एक करके इन मॉसफेटों को कस दिया है। ताकि इनकी पिनें इधर उधर ना खिसकें। इससे क्या होता है, हमें सोल्डरिंग करने में आसानी हो जाती है।
आप पीछे की तरफ आ जाएंगे, ये सभी की पिनों को चेक कर लेंगे, कोई मुड़ी तो ना है। उसके बाद सोल्डरिंग वायर लेके और आयरन सोल्डर की मदद से इस तरीके से हमें, ये मेथड सबसे बेस्ट है, ये सोल्ड करने का सबसे बेस्ट मेथड है। इस तरीके से आप मॉसफेट को सोल्ड करेंगे। ऐसे ही हम तीसरे मॉसफेट को भी सोल्ड करेंगे। ये देखिए दोस्तों ये वीडियो बनाने में काफ़ी मुश्किल होती है, और आपको अगर ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें, ताकि हम आने वाले समय में इसके बाद हम क्या करेंगे, ये स्प्रिट है, स्प्रिट से इनको साफ कर लेंगे इस तरीके से। ये हम साफ़ कर लेंगे ताकि शॉर्ट सर्किट ना हो, इसमें कहीं से भी कोई शॉर्टिंग ना हो। अब इनके सारे कनेक्टरों को हम एक के बाद एक कनेक्ट कर लेंगे। जो कनेक्टर जहाँ से निकाला है हम वहीं पे उनको कनेक्ट कर लेंगे, ताकि कहीं भी कोई कन्फ्यूजन ना रहे। कोई भी कनेक्टर छूटे ना, अच्छे से हम चेक करके इन सभी को कनेक्ट कर लेंगे। अब हम इसको पैक कर लेंगे, कोई वायर दबे ना।
अब हम इसके स्क्रू से इसको कस देंगे। उसके बाद हम चेक करके आपको साउंड दिखाएंगे। इस तरीके से हमने सारे इसको कस लिए हैं। अब हम आपको इसकी साउंड चेक करके सुनाएंगे। और यहीं पे आप इसकी साउंड चेक कर पाएंगे। क्या हुआ है? समय हाथ से निकल गया तो फिर धुन धुन पछताएगा। निर्मल मन के राम के दर्शन पर राम नाम के साथ मन का मैल छुड़ाएगा। निर्मल मन के दर्पण राम का दर्शन पाएगा। व्यवहार चलाऊंगा।